सियावर रामचंद्र की जय। भक्त तुलसीदास की जय। उस समय का प्रसंग आपको बता रहे हैं जब प्रभु सुग्रीव को राजाभिषेक करवा के, अंगद को युवराज बनवा के, उस समय सुग्रीव को कुछ दिन के लिए राजपाट राजभोग करने की अनुमति देते हैं और लक्ष्मण, भाई लक्ष्मण सहित वहाँ फटिक शिला पर बैठकर अच्छे ज्ञान, वैराग्य, भक्ति, राजनीति, अनेकों प्रकार की ज्ञान की कथाएं सुनाते हैं। वही प्रसंग आपको हम सुना रहे हैं। कहत अनुज सन कथायने का, भगति बिरति नृप नीति विवेका। वर्षा काल मेघ नभ छाए, गरजत लागत परम सुहाए। राम जी अपने छोटे भाई लक्ष्मण को भक्ति, वैराग्य, राजनीति और ज्ञान की अनेकों कथाएं कहते हैं। वर्षा काल में आकाश में छाए हुए बादल गरजते हुए बहुत ही सुहाने लगते हैं। लक्ष्मण देख मोर मन नाचत बारिधि पेक। लक्ष्मण देख मोर गन नाचत बारिधि पेक। गृह बिरत रत हरस जस, विष्णु भगत कहूँ देख। श्री राम जी कहने लगे, हे लक्ष्मण देखो मोरों के झुंड बादलों को देखकर नाच रहे हैं, जैसे वैराग्य में अनुरक्त गृहस्थ किसी विष्णु भक्त को देखकर हर्षित होते हैं। घन घमंड नभ गर्जत घोरा, प्रियाहीन डर पथ मन मोरा। दामिनी दमक रहन घन माही, खल के प्रीति जथा थिर नाई। वर्षै जलद भूमि नियराए, जथा नवहि बुध विद्या पाए। बूंदय घात सहाई गिर कैसे, खल के बचन संत सह जैसे। आकाश में बादल घुमड़ घुमड़ कर घोर गर्जना कर रहे हैं। प्रिया सीता जी के बिना मेरा मन डर रहा है। बिजली की चमक बादलों में ठहरती नहीं, जैसे दुष्ट की प्रीति स्थिर नहीं रहती। बादल पृथ्वी के समीप आकर नीचे उतर कर बरस रहे हैं, जैसे विद्या पाकर विद्वान नम्र हो जाता है। बूंदों की चोट पर्वत कैसे सहते हैं, जैसे दुष्टों के वचन संत सहते हैं। क्षुद्र नदी भर चली तुराई, जस थोरे धन खल तुराई। भूमि परत भाढ़ा बर पानी, जनु जीव ही माया लपटानी। समेट समेट जल भर तलावा, जिमि सद्गुण सज्जन पहियावा। सरिता जल जल निधि महु जाई, होई अचल जिमि जीव हरि पाई। छोटी नदियां भरकर किनारों को उड़ाती हुई चली, जैसे थोड़े धन से भी दुष्ट इतरा जाते हैं, मर्यादा का त्याग कर देते हैं। पृथ्वी पर पड़ते ही पानी गदला हो गया है, जैसे शुद्ध जीव के माया लिपट गई हो। जल एकत्र होकर तालाब में भर रहा है, जैसे सद्गुण एक एक कर सज्जन के पास चले जाते हैं। नदी का जल समुद्र में जाकर वैसे ही स्थिर हो रहा है, जैसे जीव हरि को पाकर आवागमन से मुक्त हो जाता है। हरित भूमि तृण संकुल, समुझ पर ही नहीं पंत। जिमि पाखंड बाधते, गुप्त हो ही सदग्रंथ। पृथ्वी घास से परिपूर्ण होकर हरी हो गई है,
जिससे रास्ते समझ नहीं पड़ते, जैसे पाखंड सत के प्रचार से सदग्रंथ लुप्त हो जाते हैं। दादुर धुनि चहु दिशा सुहाये, वेद पढ़ाई जनु बटु समुदाये। नौ पल्लव भय बिटप अनेका, साधक मन जस मिले विवेका। अर्क जवास पात बिनु भयउ, जस सुराज खल उद्यम गयउ। खोजत कतौ मिलई नहीं धूरी, करई क्रोध जिमि धर्म ही दूरी। चारों दिशाओं में मेढकों की ही ध्वनि सुनाई ऐसी सुहावनी लग रही है, मानो विद्यार्थियों के समुदाय वेद पढ़ रहे हों। अनेकों वृक्षों में नए पत्ते आ गए हैं, जिससे वे ऐसे हरे भरे और सुशोभित हो गए हैं जैसे साधक का मन विवेक ज्ञान प्राप्त होने पर हो जाता है। मदार और जवास बिना पत्ते के हो गए हैं, उनके पत्ते झड़ गए हैं। जैसे श्रेष्ठ राज्य में दुष्टों का उद्यम जाता रहा, उनकी एक भी नहीं चलती, धूल कहीं खोजने पर भी नहीं मिलती। जैसे क्रोध धर्म को दूर कर देता है, अर्थात क्रोध का आवेश होने पर धर्म का ज्ञान नहीं रह जाता। शशि संपन्न सहमहि कैसे, उपकारी के संपत्ति जैसे। निशितम घन खाद्योत विराजा, जनु दम्भिन कर मिला समाजा। महावृष्टि चल फुट कियारे, जिम स्वतंत्र भय बिगरहि नारी। कृषि निरावहि चतुर किसाना, जिमि बुध तजहि मोह मधुमाना। अन्न से युक्त लहलहाती हुई खेती, हरी भरी पृथ्वी कैसे शोभित हो रही है, जैसे उपकारी पुरुष की संपत्ति रात के घने अंधकार में जुगनू शोभा पा रहे हैं, मानो दंभियों का समाज आज उठा हो। भारी वर्षा से खेतों की क्यारियां फूट चली हैं, जैसे स्वतंत्र होने से स्त्रियां बिगड़ जाती हैं। ऊसर में वर्षा होती है, जैसे वहां घास तक नहीं उगती, जैसे हरिभक्त के हृदय में काम नहीं उत्पन्न होता है। देखियत चक्रवाक खगनाई, कली पाई जिमि धर्म पराई। ऊसर बरसई तृण नहीं जामा, जिमि हरिजन ही उपजिन कामा। विविध जंत संकुल मही भ्राजा, प्रजा बाढ़ जिमि पाई सुराजा। जाता रहे पथिक थकी नाना, जिमि इंद्रिय गण उपजे ज्ञाना। चक्रवाक पक्षी दिखाई नहीं दे रहे हैं, जैसे कलयुग को पाकर धर्म भाग जाते हैं। ऊसर में वर्षा होती है और वहाँ घास तक नहीं उगती, जैसे हरि भक्त के हृदय में काम नहीं उत्पन्न होता। पृथ्वी अनेक तरह के जीवों से भरी हुई उसी तरह शोभायमान है, जैसे सुराज्य पाकर प्रजा की वृद्धि होती है। जहाँ तहाँ अनेक पथिक थक कर ठहरे हुए हैं, जैसे ज्ञान उत्पन्न होने पर इंद्रियों शिथिल होकर भी विषयों की ओर जाना छोड़ देती हैं। इस प्रकार वर्णन कर रहे हैं। कबहु प्रबल बह मारुत, जहाँ तहाँ मेघ विलाय। जिमि कपूत के उपजे, कुल सद्धर्म नसाय। कबहु दिवस मह निबिड़तम, कबहु क प्रगट पतंग। बिन सई उपजई ज्ञान, जिमि पाई कुसंग सुसंग। कभी कभी वायु बड़े जोर से चलने लगती है, जिससे बादल जहाँ तहाँ गायब हो जाते हैं। जैसे कुपुत्र के उत्पन्न होने से कुल के उत्तम धर्म श्रेष्ठ आचरण नष्ट हो जाते हैं। कभी बादलों के कारण दिन में घोर अंधकार छा जाता है और कभी सूर्य प्रकट हो जाते हैं। जैसे कुसंग पाकर ज्ञान नष्ट हो जाता है और सुसंग पाकर उत्पन्न हो जाता है। वर्षा बिगद शरत ऋतु आए,
लक्ष्मण देखहु परम सुहाये। वर्षा बिगद शरद ऋतु आये, लक्ष्मण देखहु परम सुहाये। फूले कास सकल महि छाये, जनु वर्षा कृत प्रगट बुढ़ाये। उदित अगस्त्य पंथ जल सहसा, जिमिलो भई सही संतोषा। सरिता सर निर्मल जल सहा, संत हृदय जस गत मधुमोहा। हे लक्ष्मण देखो, वर्षा बीत गई और परम सुंदर शरद ऋतु आ गई। फूले हुए काश से सारी पृथ्वी छा गई, मानो वर्षा ऋतु ने काश रूपी सफेद बालों के रूप में अपना बुढ़ापा प्रकट किया है। अगस्त के तारे ने उदय होकर मार्ग के जल को सोख लिया, जैसे संतोष लोभ को सोख लेता है। नदियों और तालाबों का निर्मल जल ऐसे शोभा पा रहा है जैसे मद और मोह से रहित संतों का हृदय। रस रस सुख सरित सर पानी, ममता त्याग करहि जिमि ज्ञानी। जानि शरद ऋतु खंजन आए, पाई समय जिम सुकृत सुहाये। पंकन रैन सह यसी धरनी, नीति निपुण नृप के यसी करनी। जल संकोच बिकल भई मीना, अबुध कुटुम्बी जिमि धनहीना। बिनु घन निर्मल सह कासा, हरिजन युव परिहरी सब आशा। काँ काँ बृष्टि शारदी थोरी, कोई एक पाव भगति जिमि मोरी। नदी और तालाबों का जल धीरे धीरे सूख रहा है, जैसे ज्ञानी विवेकी पुरुष ममता का त्याग करते हैं। शरद ऋतु जानकर खंजन पक्षी आ गए, जैसे समय पाकर सुंदर सुकृत आ जाते हैं, पुण्य प्रकट हो जाते हैं। न कीचड़ है न धूल, इससे धरती निर्मल होकर ऐसे शोभा दे रही है जैसे नीति निपुण राजा की करनी। जल के कम हो जाने से मछलियां व्याकुल हो रही हैं, जैसे मूर्ख विवेक शून्य कुटुंबी गृहस्थ धन के बिना व्याकुल होता है। बिना बादलों का निर्मल आकाश ऐसा शोभित हो रहा है जैसे भगवत भक्त सब आशाओं को छोड़कर सुशोभित होते हैं। कहीं कहीं बिरले ही स्थानों में शरद ऋतु की थोड़ी थोड़ी वर्षा हो रही है, जैसे कोई बिरले ही मेरी भक्ति पाते हैं। इस प्रकार वर्णन कर रहे हैं। चले हरसि तजि नगर नृप, तापस बनिक भिकार। जिमि हरि भगति पाई, श्रम तजहिया श्रमी चार। शरद ऋतु पाकर राजा, तपस्वी, व्यापारी और भिखारी क्रमशः विजय, तप, व्यापार और भिक्षा के लिए हर्षित होकर नगर छोड़कर चल देते हैं। जैसे श्री हरि की भक्ति पाकर चारों आश्रम वाले नाना प्रकार के साधन रूपी श्रमों को त्याग देते हैं। सुखी मीन जय नीरय गाधा, जिमि हरि शरण नये कऊ बाधा। सुखी मीन जय नीरय गाधा, जिमि हरि शरण नये कऊ बाधा। फूले कमल सर कैसा, निर्गुण ब्रह्म सगुण भय जैसा। गुंजत मधुकर मुखर अनुपा, सुंदर खग रव नाना रूपा। चक्रवाक मन दुख निसिपेखी, जिमि दुर्जन पर संपत्ति देखी। जो मछलियाँ अथाह जल में हैं वे सुखी हैं, जैसे हरि के शरण में चले जाने पर एक भी बाधा नहीं रहती। कमलों के फूलने से तालाब कैसे शोभा दे रहा है, जैसे निर्गुण ब्रह्म सगुण होने पर शोभित होता है। भौरे अनुपम शब्द करते हुए गूंज रहे हैं
तथा पक्षियों के नाना प्रकार के सुंदर शब्द हो रहे हैं। रात्र देखकर चकवे के मन में वैसे ही दुख हो रहा है जैसे दूसरों की संपत्ति देखकर दुष्ट को होता है। चातक रटत तृषायति स ओहि, जिमि सुख लहई न शंकर द्रोही। सरदा तपनिसि शशि अपहरई, संत दरस जिमि पात कुटरई। देखे इंदु चकोर समुदाय, चितवहीं जिमि हरिजन हरि पाए। मसक दंश बीते हिम त्रासा, जिमि द्विज द्रोह किए कुलनासा। पपिया रट लगाई हैं, उसको बड़ी प्यास है, जैसे श्री शंकर जी का द्रोही सुख नहीं पाता, सुख के लिए खींचता रहता है। शरद ऋतु के ताप को रात के समय चंद्रमा हल लेता है, जैसे संत को दर्शन से पाप दूर हो जाते हैं। चकोरों के समुदाय चंद्रमा को देखकर इस प्रकार टकटकी लगाए हैं, जैसे भगवत भक्त भगवान को पाकर उनके निर्निमेष नेत्रों से दर्शन कर रहे हैं। मच्छर और डास जाड़े के डर से इस प्रकार नष्ट हो गए हैं, जैसे ब्राह्मण के साथ बैर करने से कुल का नाश हो जाता है। भूमि जीव संकुल रहे, गए शरद ऋतु पाय। सदगुर मिले जाई, जिमि संशय भ्रम समुदाय। वर्षा ऋतु के कारण पृथ्वी पर जो जीव भर गए थे, वे शरद ऋतु को पाकर वैसे ही नष्ट हो गए हैं, जैसे सदगुरु के मिल जाने पर संदेह और भ्रम के समूह नष्ट हो जाते हैं। वर्षागत निर्मल ऋतु आए, सुदिन तात सीता कह पाई। एक बार कैसा सुधि जानो, कालहु जी तीन निमिष महुआनो। कतौ रहौ जो जीवती होई, तात जतन करियानौ सोई। सुग्रीवहु सुधि मोर बिसारी, पावा राज कोस पुर नारी। इस प्रकार कह रहे हैं। काफी समय बीत गया, वर्षा बीत गई, निर्मल शरद ऋतु आ गई, परंतु हे तात सीता की कोई खबर नहीं मिली। एक बार कैसे भी पता पाऊं तो काल को भी जीत कर पल भर में जानकी को ले आऊं, यह मन में चल रहा है। कहीं भी रहे, यदि जीती होगी तो हे तात यत्न करके मैं उसे अवश्य लाऊंगा। राज खजाना नगर और स्त्री पा गया। सुग्रीव ने मेरी सुध भुला दी। जय सायक मारा मैं बाली, तय सरहतो मोड़ कह काली। जासु कृपा छूटई मदमोहा, ताकऊ माँ की सपने कोहा। जानय चरित्र मुनि ज्ञानी, जिन रघुबीर चरण रतिमानी। लक्ष्मण क्रोधवंत प्रभु जाना, धनु चढ़ाई गए करवाना। इस प्रकार कह रहे हैं, हे लक्ष्मण, जिस बाण से मैंने बाली को मारा था, उसी बाण से कल उस मूढ़ को मारूं। शिव जी कहते हैं, हे उमा, जिनकी कृपा से मद और मोह छूट जाते हैं, उनको कभी स्वप्न में भी क्रोध हो सकता है। यह तो मात्र प्रभु लीला कर रहे हैं। इस प्रकार भगवान शिव जी पार्वती से कह रहे हैं। ज्ञानी मुनि जिन्होंने श्री रघुनाथ जी के चरणों में प्रीति मान ली, जोड़ ली है, वे ही इस चरित्र लीला रहस्य को जानती हैं। लक्ष्मण ने जब प्रभु को क्रोध युक्त जाना, तब उन्होंने धनुष चढ़ाकर बाण हाथ में ले लिए। तब अनुजहि समझावा, रघुपति करुणा से।
भय दिखाई लैया महूँ तात सखा।